सर्दियों में ठंडे पानी से नहाने की झंझट अब खत्म। पेश है ओरिएंट इलेक्ट्रिक आर्क प्लस 1.5 किलोवाट इमर्सन वाटर हीटर, जो लाए हर सुबह में गर्माहट और आराम। 100% शॉक प्रूफ बॉडी, पूरी सुरक्षा के साथ गर्म पानी का मजा। हैवी कॉपर एलिमेंट, तेज हीटिंग और लंबी लाइफ के लिए। बकेट क्लिप डिजाइन, आसानी से किसी भी बाल्टी में लगाएं बिना परेशानी। ISI सर्टिफाइड, भरोसेमंद क्वालिटी और परफॉर्मेंस। 2 साल की रिप्लेसमेंट वारंटी, ताकि आप रहें निश्चिंत। बस लगाइए, प्लग कीजिए और मिनटों में पाइए गर्म पानी। ओरिएंट आर्क प्लस, हर घर की जरूरत सर्दी की सबसे स्मार्ट तैयारी। अभी ऑर्डर करें और पाएं ठंड से। Debit, credit card, Amazon Pay, net banking and cash on delivery. For EMI options, replacement policy and further information, visit the product detail page. Keep shopping with Amazon.